4 BHK लेना चाहिए। Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another episode of Hustle with Sarv, where you and I, we hustle together. It's finally time to transform the upar wala ghar, mera third rental home in Mumbai. And this rental home was quite a challenge. I'm not going to lie that this might not be the most impressive Sara Squad Studios, but it is made very functionally and practically. The transformation had to be limited because ek to pehli baat, har ek rental ghar aapko alag challenges dega. Aur ye rental ghar mein already existing for फर्नीचर था, बट आपकी सारा के पास भी बहुत सारा फर्नीचर है, तो हमको इतना सारा फर्नीचर ये 2 BHK में कैसे ना कैसे बिठाना था, तो वी हैव डन अप समथिंग एंड डन आवर जुगाड़। एंड सेकंड थिंग इज अगेन द अग्रीमेंट इज ओनली फॉर 11 months, इट्स नॉट इवन अ होल ईयर, एंड द लॉक इन पीरियड इज ओनली 6 months, सो दैट मीन्स आफ्टर 6 months इफ अंकल वांट्स ही कैन कम बैक टू स्टे और ही कैन सेल इट और ही कैन डू व्हाटएवर। यू नो एवरी रेंटल हाउस द ओनर्स इन्वेस्ट विद देयर ओन माइंडसेट एंड दे हैव देयर ओन रीजंस। लास्ट पॉइंट्स दो विद दिस हाउस इज कि ये मेरी मम्मी की बिल्डिंग में है and my parents own this house, so alhamdulillah for that, that we have this house to be able to call our own house, and you know idhar se hum kabhi nikalenge nahi, pakad ke rakh sakte hain। aur ye ghar ko maine ye room ko bhi abhi thoda bahut changes kiya tha, this wallpaper and all I got changed and things are made over here as per my liking। it's a white and black bedroom with a pop of color, how I like to keep things very minimalistic, and you know mera pehla jo maine YouTube channel shuru kiya tha tabhi a girl just like you I had made starting mein, because that's what we used to call the channel, tabhi a girl just like you, because I was a girl just like you, I still am, of course I'm grown up a lot, I started when I was 17, today I'm 24, kafi hi change ho gaya zindagi mein, bahut sare changes ho gaye, we have very few constants in our life including my little baby Fudge who has danced home and home and home with me, so I'm going to take you through and through the entire transformation। लास्ट में आपको पूरा टूर भी दूंगी कि अभी हम कहां से काम करने वाले, कहां से कंटेंट बनाने वाले हैं, इंपल्स टीम कहां से काम करेगी। सो आई हैव कम बैक टू लिव विद माय पेरेंट्स, व्हिच इज अ ह्यूज चेंज इन माय लाइफ अगेन। 2.5 years ऑफ माय लाइफ आई स्टेड अलोन। इट्स वेरी डिफरेंट टू लिव विद योर पेरेंट्स व्हेन यू आर अ टीनेजर, एंड वेरी वेरी डिफरेंट टू लिव विद देम एज एन एडल्ट। इट्स मच मोर मैच्योर, द रिलेशनशिप इज मच मोर, आगे बढ़ चुके हैं हम सब, हमारी सोच में हमारे एक दूसरे के साथ, तो हम ज्यादा घुलते मिलते ज्यादा है एज अडल्ट्स देन यू नो एज टीनेजर। I used to have so many quarrels with my parents, and I'm not even going to sugarcoat it because it's, you know, it's a fact. When you're growing up, you still are figuring shit, and your parents don't know how to handle it. So, अभी मेरी personal चीजें सारी यही room में है। I have my makeup, my skincare, everything. If you want a detailed room tour of this room, which I don't know आप लोग क्या करोगे उससे, क्योंकि आप लोग vlogs में देखते रहोगे, तो I don't think आप लोग को चाहिए होगा। But ये room तो आप familiar हो, मतलब जो भी मेरे OGs है वो तो familiar है। तो Sara Squad Studios 3.0 का transformation शुरू करते हैं। मैं एक last बार ये घर में ही check करने, कुछ सामान बच तो नहीं गया, और घर में जान तो मतलब मैंने ही लगाई थी, वरना दिस वाज हाउ वी गॉट इट एंड दिस इज हाउ वी आर गिविंग इट बैक। किचन वाज द ओनली थिंग दैट ही हैड डन अप रियली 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 वेल, द किचन इज वेरी वेल केप्ट, तो वो ठीक है, बट उसमें भी ऐसी हिडन चीजें, ये सब ड्रॉर वर टूटे हुए उसके, वो उसी को मुबारक। चेक कर दिस, ऑल द ड्रॉर्स वर लाइक दिस, दिस ऑल यू चेक्ड ना फादर, गो ना चेक वन मोर टाइम, किचन हैज सो मेनी कंपार्टमेंट्स, बाथरूम आल चेक, वन ऑफ माय प्रोडक्ट्स, a little later, the things are going now, where you will keep your saman, Ishu? Yes Ishu, in nana's room, open nana, take dusra kabad khol le, open, oh where is my saman, ah no beti, I told you no beti, see so little saman I have, yeah yeah very little, only 6 tempos, he's traumatized, Ishan where is your saman, you were not paying the rent no over here, so that's why I took over, come on help me keep things in place, see these blazers and all, they've come out of this hanger, it doesn't need to be kept here, it has to be kept open, cho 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 cho, no this is yours, this is mine, I know, I'm going to take in and keep it in your cupboard, open this like this, you open, yeah kuch lene ke liye, ओपन एंड कम इनसाइड बोलते, मेरे बचपन का सपना इशू लिव कर रहा है, सनरूफ पे खड़ा रहेगा, नो इशू यू हैविंग फन, वेयर आर वी गोइंग, टू द होटल, व्हिच होटल यू वांट टू गो, द बीएमसी होटल,
Who took you to BMC Hotel? I think he's saying BBC. BMC हो okay, मैं सिग्नल ले जाऊं उसको आता भी है कैसे करने का एक बार देखा मेरे को करते हुए अभी फिनिश टूटू लाइट आई क्लोज इट चॉपस्टिक कलेक्टर हो गया ये इशु यू हैव टू होल्ड इट लाइक दिस यू हैव टू होल्ड इट लाइक But very slowly, yeah. Isha, not there, not there. Bas. Good boy, Isha, such a smart boy. See, Isha, what is come? Mama's food. Finally, Sara feeding me at home after ages. Who came to take you? Mama. Bye. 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 See you all at home. Yes, but go from here. One eternity later. मैं कौन सा मिस कर रही हूँ साक्षी? साक्षी is the managing director. आपसे भूलो कि अपने औकात से मिस कर रही हूँ. क्योंकि लोग नहीं हैं. We were on a high, but now we're letting go. And finding the way back is all I know. All I know. From now, I'm thinking by myself. I might need just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Up early day 6 of decluttering and we are still here so just imagine how much stuff you have it's literally a 4 BHK aur kuch mummy aur kuch chahiye tumko bichari sabrina ka pura ek suitcase mein dal diye the thing is we have a lot of furniture also but kafi progress ho gaya hai guys pehle aap log ne dekha tha ki idhar bhi kitna saman tha us sab abhi chala gaya andar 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 unhone humko cupboards jo diye hai I am trying to fill it out so I've filled it so far and this is the progress my books are here my bags are here my shoes are here my jewelry is here aur skin care makeup jo excess hai idhar hai ye sara maine donate karne nikali hu donation ke liye to I have become way too danveer now maine bahut saman declutter kiya hai aur fir bhi main karne wali hu aur bhi this room we are using as a storage and we are just dumping stuff over here we are not planning to like really decorate this room aise bhi chhota hai and we are using it impulse ke storage ke liye to impulse ka sab saman idhar hai like mere shoot ke props hai ring light ka bag hai and impulse ke gift boxes अपैरल मग्स कॉफी मशीन ऊपर भी गिफ्ट बॉक्सेस सो काफी कुछ इधर इंपल्स का स्टॉक आएगा एंड बाथरूम्स आई विल लुक इनटू द लास्ट बिकॉज वी हैव मॉम्स हाउस टू यूज द बाथरूम्स एसीज भी लास्ट में लगेंगे तभी हाउस फंक्शन होगा एसीज विल बी द लास्ट स्टेप वी आर पुटिंग सम ऑफ द कॉफी अभी के लिए इधर दैट्स लाइक अ लिटिल बिट ऑफ एन अपडेट एज ऑफ टुडे किचन दोनों किचन छोटू ये वाला भी किचन पीस ले ली तुमको नीचे चाहिए Go for it, shorts. And Satyam, this also. क्यों? तेरे पास कहाँ जगह है मेरा? इसको धागा बांधना पड़ेगा छोटू इसके पत्ते सब किचन में नहीं उसको हॉल में रहने दे इधर एक झाड़ू और पोछा लेके आओ ये झाड़ वो कोने में सेम पुराने स्टूडियो का सेटअप हो रहा है इधर पहले सारा फर्नीचर रख दे फिर उसके बाद पेंट वेंट करेंगे इस बार सब पत्ते इस और घुमाना ठीक है कूल इसको इधर थोड़ा और भारी है पूरा इसके नीचे इसमें इस पे डाल छोटू इधर कांच देख टूटी हुई है संभाल बहुत भारी कांच है यू आर पुटिंग इट लाइक दिस इन द बैग ये कौन सा फ्रेम है बड़ा वाला असल वाला हसल वाला तुमको हसल वाला डालना है बट तुम फ्रेम डालोगी तो रिफ्लेक्शन होगा ना इस टेबल को उल्टा रख उधर आराम से अरे मेरा वो जो है इम्पोर्टेंट चीज है उसमें हाँ, निकालते कुछ खराब नहीं होगी जो सेम हमारा काफी बार था वी आर ट्राइंग टू डुप्लीकेट हियर बट देयर विल बी लाइक माइनर चेंजेस इन द डेकोर बट फर्नीचर तो ऑफ कोर्स सेम ही रखेंगे हर साल घर बदलेंगे तो हर साल फर्नीचर तो नहीं बदल He absolutely does not take the weight, huh? It's on the glass. It was only me and Chotu. Perfect. Abhi is side, because switchboard hai idhar. नहीं नहीं उधर नहीं रहना. तू record कर
रिकॉर्ड करने के लिए तुमको वैसे भी इधर लेना पड़ेगा। किधर लेना पड़ेगा? बीच ऑफ द मॉल नहीं है। रुक बस बस, बस, बस थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और उस ओर बस बस परफेक्ट। The next day. मेरे पास 2.5 टन के एसी है तो एक मैं सोच रही थी आप इधर लगाओ और बाहर ना एसी का स्टैंड लगा के कंप्रेसर लगा सकते। ग्रिल नहीं है इधर। हाँ तो सिर्फ स्टैंड होगा, क्या रिस्क होगा। और उसमें एक घुसता है तो इधर हम लोग ने कारपेंटर भी बुलाया है तो इधर वो लकड़ा मार के देगा आपको बट पाइप आपको थोड़ी लंबी खींचनी पड़ेगी। हाँ हो जाएगा ना। तो 1 is 1 ton एंड 1 is 1.5 जो भी हो रहा है 1.5 तो वो लगाओ फिर। टुकड़े टुकड़े वॉलपेपर के बचे मम्मी के घर से, ये इधर लगेगा टुकड़े टुकड़े। अच्छा अच्छा और कुछ तुम अच्छा हो इंटीरियर डिजाइनर नहीं बने राजकुमार अंकल। ये सिल्वर वाला वी कैन पुट समवेयर। उस वॉल पे क्या आ सकता है? बट सिर्फ इतना पोर्शन में लगाना है अपने को, सिर्फ ऊपर फर्नीचर है ना उसके ऊपर और वो लाइट्स तक बस। ये सब मम्मी के घर का बचा हुआ माल है। अच्छा ऐसा ही, ये भी सेम चीज है ना। अच्छा इन पार्ट्स बट एक पीस आएगा खाली। किधर आएगा? दिस इज स्मेलिंग लाइक अंडर वाटर फॉर सम रीजन। माय स्कूबा सूट यूज्ड टू स्मेल लाइक दिस। बट अपन कट पेस्ट करके कर सकते ना, जॉइंट दिखेगा तो चलेगा। मेरे को एकदम क्लीन काम नहीं चाहिए। देखो ये ग्रीन मेरे को लगता है आप इतने पोर्शन में कवर कर सकते हो, कुर्सी के अंदर नहीं खाली कुर्सी के ऊपर का जितना दिख रहा है इधर से इधर तक ये ग्रीन हो जाएगा अपने पास जितने टुकड़े टुकड़े है। इसके लिए पेंट सेलेक्ट करना पड़ेगा। पाइप डाल देंगे एक। हाँ आवे ना एसी वाला अभी नष्ट करने के। 3 things are happening simultaneously। ये वॉलपेपर इधर लग रहा है, इधर प्लैंक लगेगा उसके ऊपर एसी आएगा तो दैट्स द कार्पेंटर वर्क। राजकुमार अंकल ये भी ड्रॉअर है प्लीज चेक करके जाना क्यों नहीं बंद हो रहा है। एंड एसी इधर लगेगा ताकि ये पूरा एरिया कूल हो सके। 1.5 ton, 1.5 ton सो 3 ton ऑफ एसी इन द एंटायर बिग लिविंग रूम दैट दिस स्पेस हैज बिकॉज इन लोग ने बिल्कुल किचन के लिए दरवाजा नहीं दिया है और इधर भी दरवाजा नहीं दिया। देयर इज नो पार्टीशन इन दिस हाउस। ऊ ग्लू Go sit on. Imagine if fudge would have. What? This is how they do it? Primer. This is glue. Gond hai na? देख लैश ग्लू कैसे अपन लगाते हैं, थोड़ा ड्राई होता है उसके बाद लैशेस पे लगाते हैं ना। इट्स आर्ट एंड आर्टिस्ट, डोंट डिस्टर्ब हिम। ये इधर लग गया है बट इधर सॉकेट नहीं है ये एसी लगाने का और इधर का भी सॉकेट बड़े प्लग का नहीं है जी। तो कल आप फिर कितने बजे आओगे? ठीक है। दिस वॉल वी आर गोइंग टू पेंट एंड रिक्रिएट द काफी बार। उधर कुछ भी फर्नीचर खराब नहीं हो रहा है ना? ये पैक कर सकते हो ना वापस? पेंटर हम बुलाने वाले इसके लिए। हाँ ठीक है। Much later. This is the patchwork we've done over here. ये जो एलिवेशन है उस पे ये लगा है। अभी सिर्फ इतना ही वॉलपेपर बचा है। This they can use for their coffee videos, na? But this also he should have put then. Only for this much he charged me 600 rupees. हाँ। तेरे सामने तो लेके गया 600 रुपया सिर्फ इस चीज के लिए। हाँ मैं सोच रही थी कि इधर तो लगा रहा हूँ बट इधर अपन व्हाइट एलेक्स ड्रॉज ले रहे हैं ना, परमानेंटली रख रहे ना, और किधर रखेंगे वरना अपना ब्यूटी कंटेंट किधर शूट होने वाला है। मैं इधर ही सोच रही थी ब्यूटी कंटेंट क्योंकि अंदर तो अपन शोरूम के जैसा यूज कर ना दोनों भी रूम्स। बट दिस इज नॉट गोइंग टू बी इनफ स्वीट आर्ट। ही वाज राइट ओनली ना। गो स्टैंड देयर एंड सी। एक्चुअली टेढ़ा मेढ़ा भी है। हाँ होता तो अच्छा लगता बट है नहीं। उसने उधर खाली ये बीम वाली दीवार पे ऐसा मारा है, ये व्हाइट वाला हम इधर शिफ्ट कर देंगे तो ये एक सिचुएशन लगेगा हमारा वीडियो शूट करने के लिए। उधर अपन ये प्लांटर डाल देंगे ना फिर कुछ सोच सकते हैं उधर के लिए। एक बार पर्दे वर्दे आ जाएंगे तो ठीक है। ये एक प्लग लगाना है इसी के लिए तो वो बोला ये चेंज करो। आपको पता है कि आप प्लग लगाना, फिर उसने को कॉल करके बुलाना। ये एक ये एसी का भी प्लग लगेगा तो आपको स्विच बोर्ड देना पड़ेगा। हम बोला दो पट्टी मारोगे ना बट वो किधर है? इन्होंने ये वायर नहीं छोड़े वही तो मैं पूछ रही हूँ किधर छूटेगी। इधर छूटेगी आपको इधर लेना पड़ेगा। हाँ तो इधर से आप कनेक्शन ले लो। ये ट्यूबलाइट निकालनी है
ये ट्यूबलाइट इधर लगानी है हाँ, और जो मेरी बेडरूम में वो लाइट थी ना एसी वाली हाँ, शो वाली नीचे मैं सत्यम के हाथ से भेजती हूँ वो इधर लगेगी ठीक है यू आर नॉट पुटिंग अ लाइट नो इसको टेप कर दो हाँ खाली शॉक वॉक नहीं लगे सारे वाईफाई चेक कर लो सारे चार्जिंग वाईफाई वाला तो सब चेक करके मतलब आपको हाँ सब चार्जिंग पॉइंट चेक करो ये फैन नहीं चल रहा क्यों नहीं चल रहा कल कब से चल भी नहीं चल रहा इसको मत खोलो इसमें लिखा है ना शैंडेलियर और ये इसका बल्ब है इसको दोनों को रखो ये रस्सी वाला भी अगर यूज कर दिस वन यू वाज सेइंग टू पुट और द गोल्डन वन दिस वन आई वाज सेइंग दिस हेल्प वो बहुत डिम है मतलब वो ज्यादा लाइट देगा ये कम एरिया में लाइट देता है ये अपना पहले स्टूडियो के मिरर के ऊपर था दिस इज दैट आई नो आई नो इट विल लुक गुड बट देन दिस विल गिव अस मोर पूरा रूम में फिल ठीक है रात को अंधेरा होगा तो सिर्फ इसको लगाना हां ठीक है ये येलो भी है तो दिस इज वार्म ये कहां है ये ये रूम की वो सस्ती वाली ना ये इसका बल्ब है नो बच्चों ये इसका है इसके लिए मैंने लैंप वाला बल्ब लाई थी और फिर ये लगाई थी दिस इज ये तो इधर का ये किधर है इसका थ्रेड किधर है नहीं नहीं इसमें जाएगा पर ये उल्टा होगा ना नहीं ये ऊपर लग रहा है ये ऊपर लग रहा है दिस गोज अप ये गोल्डन वाली इसके लिए यार हां ओके इसके साथ ये सब हां समझ गया और ये अपने इधर लगाते हैं इम्पल्स टीम हैज टू मेक देयर काफी बार ओवर योर तो इन लोग कलर सिलेक्ट कर रहे हैं ये सब पेंट हमारे पास है ये मेरे फर्स्ट घर वाला पेंट है जो लास्ट घर वाला था आपने दे दिया पेंटर को एक्स्ट्रा आई डिडंट नो ना इतनी फास्ट अपने को वापस पेंट कर रहा हूं दिस आल्सो हैज लाइक अ वार्म टोन एग्जैक्टली दैट पिंक लुक्स रियली गुड ऑन स्किन नाउ On the wall, which wall are we painting? This one. But that pink we know ना मेरा first studio का backdrop है ये देख ना वो ब्लू और पिंक वो सब वो घर का पेंट है तो अगर वो पिंक स्किन टोन पे बहुत अच्छा दिखता है बट इट्स ओनली दिस मच लेस यू थिंक इट वोंट बी इनफ Or what we were thinking to do like an arc. If we are going with that, that might be enough. You know, thinking ki ek arc banate hai. That काफी बार let's ditch it because उसमें वैसे भी वो काफी है coffee नहीं होता है. वही तो मेन चीज हटा रही आई नो बट वो दिखता नहीं तुम्हारे वीडियोस में इसलिए बोल रही है तू हाँ एनी वे वो दिखता है हाँ. बहुत डेलिकेट है तो लेट्स जस्ट ऐसा लगेगा की उधर उधर पेंट क्यूँ नहीं है तो फिर जाके लेके आते छोड़ पेंट क्या 600 रूपए का आता है बंद करके रख दो ये तुम और ये जो दिख रहा है सूख गया है सिर्फ ये व्हाइट और पिंक रख बाकी तीन फेक दे डब्बे बच्चों वो ब्लू वाले में तो कुछ भी नहीं है ब्लू और ये वाला तो फेक दे ये तू पूरा थिनर डाल के कर सकती हो ठीक है अभी नहीं ना कर यस हमारे पास बहुत सामान है हमको डीक्लटर करना है हम किफायती नहीं कर सकते यस सो मच ऑफ डीक्लटर दैट्स व्हेन वी हैव कम डाउन टू दिस व्हाट वी कैन Put together much better than what we saw the last time. From where we started, yeah, for sure. But its build quality is not that great. I understand why everyone was renovated. एकदम basic दिया है उसने और वो बेच भी तो इतना सस्ता दिया हाँ ये मेरे थोड़े beauty videos के लिए ये patch हो गया ना ये बहुत light आता है
पे नेचुरल लाइट तो आ रहा है, ये लाइट नहीं आ रहा है गोल्डन वाइट बोर्ड के लिए भी होल्ड रहेगा। ठीक है लगा दो। हाँ मेरे को चाहिए, सॉरी यहाँ लगा दे। हाँ ठीक है ओके, मेरे को कहीं पे चाहिए। ओके ठीक है इधर व्हाइट बोर्ड प्लीज चाहिए। See, ACs also I put without any grill work. See, the stand दलवाया, डाल दिया. That he has to seal the painter. Remember that patch? ये दीवार पेंट करनी है, ये व्हाइट पैच पेंट करना. We've come out to buy the paint for that one wall. एक वॉल जो पेंट करनी है इधर ही कहीं है, थोड़ा लेफ्ट में ही रखो, थोड़ा और आगे लो, वो एशियन पेंट्स का बोर्ड दिख रहा है. बस बस रोक दो, he gives it at a really good price. Asian Paints Royal Copper Coast. This walnut shell. This is nice. थोड़ा ये चटक लग रहा है. बहुत चटक, थोड़ा बहुत. Jaipur Dreams Pink Linen. No pink. This side. Yellow side. I think walnut shell is nice. Yeah, this one is nice. I'm liking these colors also. This is looking greenish. Aur koi diwar paint kar I get so obsessed when I go to the painter. I'm like, this also. I just give it up. Sunny side up. We should paint an egg color. Bah. I have given up. This yellow is nice, huh? Please, you all can't do it. Yellow or brown, huh? Nothing else. But yellow tulip? No. This was what we had last time on the coffee bar ka diwar. We want to switch up, let's do this. If you want to give plastic. I think let's do this. Let's try, na? Dekhte, let's try. Ye de do, walnut shell. Kitna chahiye tha? Ye ek dabba, ek liter. Royal mein? Haan, royal mein. Color reveal. Is this the same? It'll get a little darker, I think. Thoda yellow nahi ho gaya? काफी डिफरेंट लग रहा है. अब थोड़ा स्वॉच करो ना. आई फील लाइक आई हैव हैड दिस कलर, सिमिलर कलर. थोड़ा रस्टी है, थोड़ा ब्राइट. लेट हिम ड्राई इट. और ये देखो कितना फर्क दिख रहा है. सूखने के बाद प्रॉपर शीट बैठ जाएगा. दो कोट और सूखने के बाद. ठीक है ना, लेट्स गो. दिस इज वॉलनट शेल 7966. कितना है इसका? 690. 1 आवर लेटर हो गया. ट्यूबलाइट बदले तो लाइट वो लगाया, वो लगाया, पंखा रिपेयर और वो स्विच का कितना है टोटल? अच्छा आप इसका रिपेयरिंग का मेरे को अलग कॉस्ट दो. अच्छा और आप बाकी का मेरे को अलग दो. तो ये मटेरियल का कॉस्ट है 850. Here are the rules for today's giveaway. You have to be subscribed to my channel, of course, but also be subscribed to Impulse Coffees as well as the Mummy Logic and comment your favorite moment in today's vlog. For a bonus entry, you can follow Sara Sarosh, Impulse Coffees and the Mummy Logic on Instagram and the winning comment will be pinned. All the very best. Will it stay, do you think? No, why? वो उसका जो पीछे का है ना, निकल पीछे का बट इट ऑलवेज रिमेन्स लाइक दिस ओनली. दिस इज तो लाइक दिस ओनली. No, it won't fall. As long as it's getting atkoed, it won't fall. Make sure you're atkoing it in the silver thingy. In the silver only, na? Yeah, it won't fall. नहीं मेरे पास पहले से है ये फ्रेम. IKEA के फ्रेम एकदम फ्लिमजी हो, टेढ़ो है. टेढ़ा टेढ़ो नहीं, टेढ़ा. She wanted to say Dikshu teda hai. She just made it tedu hai. But this looks good, right? No, just for the beauty of the house. Because kitni ghadi, idhar bhi ghadi, tum log idhar bhi ghadi laga di. तो मैं सोची हूँ वो दो व्हाइट शेल्स इधर डालूंगी वो वीडियो के लिए, वो सिर्फ सुंदरता के लिए. वो हासिल तो बहुत बड़ा हो जाएगा ना. हासिल वाला फ्रेम कहाँ लगाने का है? दिस ऑल्सो नीड्स टू हाइड. विच कलर कर्टन्स विल पुट योर हासिल फ्रेम ना? हाँ ठीक है, लगाना है उसको. या बट डोंट ड्रिल इट, जस्ट कीप इट. हाँ या व्हाइट कर्टन्स विल पुट योर माई व्हाइट सेट ऑफ कर्टन्स फ्रॉम द स्टूडियो. एक कर्टन बस हो जाएगा, ये कवर कर देगा. हाँ बाद में बेज वाले कर्टन्स इधर जो हॉल में थे, पुराने हॉल में जो स्टूडियो वाले कर्टन थे सफेद वाले, सिर्फ एक जोड़ी लगाना उधर. पर वो लगाना मत, पेंट का काम बचा है ना. ठीक है
अभी मत लगा चल जाएगा उधर तो टेबल आ जाएगा उधर तो मेरे पास थोड़ा सा लंबी पुट्टी है शायद एक हाथ अगर तुम मार सकते हो तो बीच में ना लाख वो पड़ा है बिरला पुट्टी हो जाएगा ठीक है बहुत ज्यादा पड़ रही है एक ही बार का एक दिन का काम है दो एक दिन का भी नहीं पूरा बिगला पुट्टी भरने का होता था तब 1500 ऐसा तो कितना का है कितना ऐसा तो अपने 600 में किधर आएगा ऐसे ही कर दो नहीं तो इसको क्या बोला था बिगला पुट्टी भरेंगे ना तो टाइम लगेगा सुखा के घस के प्राइवेट मार्केट तब कला जो भी लाया था बोला था थोड़ा खट्टा है जो तुम कर सकते तुम्हारे तरफ से कर like the color why I'm not looking good right now wait for it trusting the process yes this filling is already done please put this temple to make it look white that also tuna filling is done if you all can see AC ke udhar more moments later dono coat ho gaya bhaiya Doesn't this look lighter, this part? हाँ तो ये हाँ वही वो डिफरेंस दिख रहा है ये देखो ये दोनों देखो आप ये पेंट का वो ब्रश का स्ट्रोक दिख रहा है सब फिनिशिंग करने के लिए वही बोला था ना नामी करना पड़ेगा बिल्ला पुट्टी पूरा भरेगा ना स्मॉल थिंग जब इसको मारेगा तो सही पुट्टी में घुमाना रहेगा वो उधर वाइट वाइट रह गया ट्यूबलाइट के बाजू में तो वो कर दो एक हाथ घुमा देता हूँ पतला एक बार हाँ थोड़ा सा एक कर दो ना एक बार पूरे घुमा देता हूँ हाँ यहाँ पे थोड़ा ऐसा दिख रहा है अनइवन तो वो ठीक हो जाएगा वो सब ठीक हो जाएगा सुबह के बाद एक हाथ मार देता हूँ और ये नीचे का साफ हो जाएगा ना हाँ हाँ सब साफ हो जाएगा इधर का साफ हो गया ठंडी हो गया Finally, 1 week later, we managed to transform this house, which was definitely a challenge. And now I can officially say that welcome to the Sara Squad Studios 3.0. हमने finally इस घर को भी अपना बना लिया है. It was a challenging round, but we've managed to do it because I already had a lot of furniture. ये घर में मैंने बिल्कुल भी पैसे की investment नहीं की है. जो भी मेरे पास था बस वो ही. And then of course the labor charges that I had to pay to get certain things fixed up, lighting वगैरह. I'll give you a very very quick tour in this only so over here we've gone ahead to keep my yellow chair now this apartment is on the 12th floor but pehle main 13th floor pe rehti thi aur ye mera pehla chair ka investment tha to wo humne idhar lagaya hai this is a very good wallpaper jo aapne already mummy log ke ghar mein mere room mein dekha hai to thode se pieces bache the so we just cut pasted it over here we've not invested in wallpaper ye sara matlab diy kiya hai jo bhi bacha hua tha isliye ye patch ke liye hamare paas wallpaper nahi tha but now we've made shift with it and this is a real traveler's palm put that but these set of alex drawers which has my go to makeup and skin care I have my mother mary and jesus christ here a small jewelry tray here and this pink vase over here opposite side I've put this sofa the pink sofa that we had I've tried to make like corners jahan pe main apni reels shoot kar paun to ye ekdam mast aapne jo samne dekha wo green wallpaper ke sath ek setup ho gaya mere shoot karne ke liye ye ek dusra setup maine banaya to idhar ye shelves use kar liye jo maine ikea se liye the kafi baar pe tha pehle ye I've put my candle my travelers board dior and ye sab ke thode jo boxes acche hote wo kafi aesthetic lagta hai and videos mein bhi acha lagta hai to jo bhi I could used from whatever I have and how well it ties together I've managed to use that this sofa next to it I've put my bedside table my bedside table is here because you all will come to know that ye ghar mein even though I'm paying for a 2 BHK main baki ke do rooms use nahi kar rahi hu yahan pe ye hustle wala board laga diya hai the motto of the house remains the same we are still experiencing the hustle with impulse coffees and sara ka hustle with sara continued rahega to isliye hustle board is right on top of here and I put the sara sport studio niche because I'm planning to not put this light at all I have made it as a brand
ब्रांडिंग फॉर माई स्टूडियो एंड हाउस, बट ये लाइट ज्यादा फंक्शनल नहीं है. नियॉन लाइट्स बहुत गर्मी देते हैं, जितने सुंदर दिखते थे. आई हैव केप्ट इट स्टिल बिकॉज इट्स स्पेशल टू मी, बट करंटली इट्स नॉट गॉट एनी प्रॉपर ठिकाना इन दिस हाउस. तो अभी ऐसी पड़ा है. और फिर मैंने वेजर वगैरह इधर रखा है. ये इतना शूट वर्दी सेटअप नहीं है बिकॉज ये अंकल का ये टेबल इज योर एंड इट्स नॉट मूवेबल. इट्स प्रीटी हैवी टू मूव, सो आई डिसाइडेड टू जस्ट कीप इट. द ड्रॉर्स आर फंक्शनल, वी कैन यूज इट फॉर स्टोरेज. वी पुट अ प्रिंटर, स्विच बोर्ड. काफी मतलब अगली पोर्शन ऑफ द हाउस है, बट इट्स गॉट द मैसेज एंड इट्स देयर. दिस वॉल ऑन द अदर हैंड इज अ नाइस प्लेन व्हाइट वॉल, सो आई हैव केप्ट इट व्हाइट बिकॉज ये हमको यूज आते हैं. काफी ब्रांड्स के ना मैंडेट्स होते हैं कि व्हाइट रखो व्हाइट रखो. ट्यूब लाइटिंग के लिए आई हैव डन येलो लाइट, आई पुट माय ट्यूब लाइट एंड देन आई पुट दिस वेरी क्यूट फ्लुक बो फ्रॉम आईकिया. ये सब मेरे पास ऑलरेडी था. लास्ट ईयर मैंने बहुत इन्वेस्टमेंट किया था ना लाइट्स फर्नीचर में, तो सब काम आ रहा है. और फिर ये भी टीवी यूनिट आई ऑलरेडी हैड फ्रॉम आईकिया. ऑलमोस्ट एवरीथिंग शू कबर्ड आईकिया, मेरा सब कुछ आईकिया से. इधर एक झाड़ रख दिया, तो ये सब मूवेबल है. जब मैं शूट करती हूँ सब हिल जाते हैं और फिर हम शूट कर सकते हैं. देन आई पुट माय पिंक ट्री ओवर हियर. माय पिंक ट्री हैज कम विद मी. आई लव इट. आई एम गोना कीप इट टिल द एंड ऑफ टाइम. एंड दिस इज माय इंपल्स कॉफी स्टील का सेटअप. ये लोग अभी उठे यहाँ से ताकि मैं शूट कर सकूँ, इसलिए उनका चेयर टेबल और उनका काफी बार इधर है. एंड इट्स वेरी वेरी फंक्शनल. द लास्ट टाइम आई काफी बार हैड अ ब्राउन कलर, सो नाउ वी वेंट फॉर समथिंग ऑन द येलो टोन्स. Pyle doesn't like it, but it is what it is. यहाँ पे एकदम अगली ऐसी खिड़की है एंड उसको छुपाने के लिए I've used my white curtain. So this can also become a backdrop for me to shoot. Because again, white is a mandate a lot of brands follow. So we can even hide the switchboard with this. और मेरे फ्रिज पे सारे मेरे सुंदर सुंदर फ्रिज मैग्नेट्स हैं. उन्होंने भी एक फ्रिज दिया है घर के साथ, बट मेरे पास मेरा था तो मैंने ये कनेक्ट किया, वो बंद किया, क्योंकि बिजली का बिल बहुत आएगा वरना. Talking about the pros of this house, I know कि काफी ऐसा fancy घर नहीं है कि tiles या false ceiling या lighting वगैरह कर रखा है. बहुत अच्छा बड़ा है. When you don't have the walls and you know lot of furniture and everything, you can really really do up everything nicely. And honestly, for a content creator, space is everything. The amount of depth we get like this, like Amit उधर खड़ा रह सकता है और उधर फैशन कॉन्टेंट शूट कर सकती हूँ, और हमको वो पूरा डेप्थ मिल जाता है. तो बहुत सुंदर फोटोज वीडियोज Like you keep on walking and the space is endless. That's all you guys for my Sara Squad Studio 3.0 all complete. I know ye bahut sundar ghar nahi hai. It's not the most ideal one and not made in the most Sara appropriate way. So maine last ghar mein bahut bar high set kar diya tha rental ghar ke transformation ka. But again, you know, I invested a lot of money and time in that house because I thought I had it for 3 years and I did not. I had to leave in 1 year aur wo ghar ke owner ne mujhe sirf ek mahine का नोटिस पीरियड दिया था. तो एक महीने में जो हमको मिला हमने ले लिया और अपना बना लिया. इट्स अ वेरी काम चल आउट टाइप सिचुएशन, बट दिस इज लाइफ. दिस इज ऑल्सो वन ईयर अग्रीमेंट, सो वी डोंट नो हाउ लॉन्ग वी हैव टू बी हियर एंड व्हाट द नेक्स्ट मूव इज एंड एवरीथिंग. इट्स जस्ट अबाउट लेटिंग द वर्क हैपन. द हसल कैन नॉट स्टॉप, विच इज वाई वी नीडेड अ सेटअप. वी नीडेड अ स्पेस टू कीप ऑन फिल्मिंग आवर कंटेंट, विच इज वाई वी हैव दिस. एंड आई एम रियली रियली ग्रेटफुल दैट वी हैव इट. और जितना फर्नीचर हमारा है उससे हम काम चला सकते हैं, तो ज्यादा मेरा पैसा यूज नहीं हो रहा है, नया मुझे कुछ खरीदना नहीं पड़ रहा है घर के लिए. सब कुछ जो मेरे पास था उससे आई कुड मेक इट ब्यूटिफुल एंड मेक इट वर्क. अपार्ट फ्रॉम द पेंट आई डोंट थिंक आई बॉट एनीथिंग न्यू, विच वाज लाइक 680 rupees. तो दिस इज लाइक अ 680 rupee ट्रांसफॉर्मेशन इफ यू वांट टू कॉल इट दैट. बट आई होप यू ऑल एंजॉयड नॉनदलेस एंड वी विल क्रिएट अ लॉट ऑफ गुड कंटेंट हियर. एंड थैंक यू सो मच फॉर स्टिकिंग बाय ऑन दिस क्रेजी जर्नी. आई रियली रियली डोंट नो व्हाट्स नेक्स्ट, बट आई होप कि जो भी नेक्स्ट हो वो इससे काफी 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 बेटर हो. देयर इज अ फ्लाइट गोइंग फ्रॉम हियर एंड आई हैव टू टेक अ फ्लाइट. आई कैन सी दिस. आई हैव टू टेक अ फ्लाइट इन लिटरली 2 hours from now. So I am traveling, and travel with Sara will continue and hustle with Sara will continue. If you did like this video, don't forget to big thumbs up. For these videos, Sara Squad shout out goes to Veena Gayatri. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be part of next video Sara Squad shout out, you know what to do. Subscribe button, bell icon, right next video, and also leave a comment down below saying hashtag Sara Squad. And subscribe for my next video Sara Squad shout out. I'll see you guys in another video. Bye guys, love you.